तो हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप लोग। मैं भी अच्छा हूँ। आशा करते हैं सब लोग ठीक होंगे। मेरे गांव का नज़ारा, ये है मेरा फर्स्ट ब्लॉग। तो देख सकते हो खेत वगैरह कितने अच्छे हैं। गांव में रहने के लिए लाइक कर दें, जो गांव में रहते हैं लाइक करें, और जो शहर में रहते हैं सब्सक्राइब कर दें। और देख सकते हैं ये कितने अच्छे खेत हैं, बाजू में पेड़ हैं, और देख सकते हो कितना चुब्बू आ रहा है। और देख सकते हो, और मैं, अगर आपको मेरा फेस देखना है 200 लाइक कंप्लीट करा दें। और ये रहा सन, सूरज है, सूरज। अगर इसमें कोई जा गया है तो लाइक करके बता दो। और देख सकते हो कितना अच्छा है भाई। ये खाई मैंने फ़ोन को टांग के करा है। तो अगर 200 लाइक कंप्लीट होते मैं तो अपना फेस दिखा दूंगा। और ये देख सकते हो गाड़ी, पीछे आगे सारा ऐसा ही है। और हाँ, अगर ये आज की आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, चैनल कर देना सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, जब तक के लिए टाटा गुड बाय।